अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ये जो फ़ीमेल है इस दी गोट फार्म से है, अंबड़ से। फ़ीमेल जो है तो फॉर सेल के लिए है। फ़ीमेल की डिटेल इस तरह से है, फ़ीमेल 1 से 1.5 महीने की लोड है और खाली बोल के देंगे। फ़ीमेल की क्वालिटी और फ्रेम व्रेम तो आप देख ही रहे हैं। फ़ीमेल बहुत माशाल्लाह बहुत बड़े फ्रेम में है। जो भी भाई इसमें इंटरेस्टेड है मैं उनका नंबर दे रहा हूँ, उनसे कांटेक्ट करें।